2016 में वादा था असम को बाढ़ मुक्त बनाएंगे। 2026 आ गया लेकिन तस्वीर अब भी वही है। बीजेपी ने 2016 के विजन डॉक्यूमेंट में असम को बाढ़ मुक्त बनाने का वादा किया था। 2021 के विधानसभा चुनाव में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने खुद कहा था कि 5 साल में असम को बाढ़ मुक्त कर दिया जाएगा। लेकिन 2026 में हालात क्या है, आइए समझते हैं। 600 से ज्यादा गांव पानी में डूबे हैं, 68 लोगों की जान जा चुकी है, करीब 6.5 लाख लोग अब भी बाढ़ से प्रभावित हैं और हजारों लोग राहत शिविरों में रहने के लिए मजबूर हैं। सेना, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ लगातार राहत और बचाव अभियान चला रहे हैं। इसी बीच संसद में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र और असम सरकार से भी वादे न पूरे करने का आरोप लगाते हुए सवाल उठाया कि 10 साल के बाद भी असम हर साल क्यों डूब रहा है। लेकिन यह सवाल सिर्फ राजनीतिक नहीं, हर मानसून के साथ असम के लाखों लोग अपना घर, खेत, फसल और रोजगार खो देते हैं। यहाँ तक कई बच्चों की पढ़ाई छूट जाती है, हजारों परिवार राहत शिविरों में रहने के लिए मजबूर हो जाते हैं और कई लोग तो अपने प्रियजनों को हमेशा के लिए खो देते हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है, क्या हर साल आने वाली इस त्रासदी को सिर्फ प्राकृतिक आपदा कहकर छोड़ दिया जाए या फिर उन वादों और तैयारियों का हिसाब और जायजा लिया जाए जो लोगों को इस हालात से बचाने के लिए किए गए थे।